Hello students, how are you? Welcome to Gyan Jyoti Public School online classes of UKG. सब्जेक्ट इंग्लिश से आज हम लोग देखिए एक नया वीडियो लेके आए हैं। आज हम एक नया वीडियो लेके आए हैं जिसमें मैं आपके लिए लेकर आई हूँ साउंड ऑफ वॉवेल्स AEIOU के बारे में बताऊंगी। तो चलिए फिर हम सबसे पहले साउंड ऑफ ए समझाती हूँ। जैसे CAT कैट, कैट मीन्स बिल्ली। CAP कैप, कैप मीन्स टोपी। BAG बैग, बैग मीन्स थैला। FAN फैन, फैन मीन्स पंखा। HAND हैंड, हैंड मीन्स हाथ। अब ये 5 वर्ड हो गए हैं। ये पांचों वर्डों से दो दो वर्ड हम लिखे हैं यहाँ। अब देखिए इसके सेम साउंड से ये वर्ड तैयार हुए हैं। तो जैसे CAT कैट, BAT बैट, HAT हैट, CAP कैप, TAP टैप, LAP लैप। BAG बैग, RAG रैग, TAG टैग। FAN फैन, CAN कैन, MAN मैन, BAND बैंड, LAND लैंड। ये रहा आपका साउंड ऑफ ए से बने वर्ड। आप इसको बार बार रिपीट करेंगे, बार बार दोहराएंगे तो ज़रूर याद हो जाएगा। अब देखते हैं साउंड ऑफ ई। BED बेड, बेड मीन्स बिस्तर। HEN हैन, हैन मीन्स मुर्गी। EGG एग, एग मीन्स अंडा। JET जेट, जेट मीन्स विमान। WELL वेल, वेल मीन्स कुआं। अब इन पांचों वर्ड से हम दो दो सेम साउंड के वर्ड दोहराते हैं। जैसे BED बेड, RED रेड, SHED सैड, HEN हैन, DEN डेन, PEN पेन। EGG एग, LEG लेग, PEG पेग। JET जेट, NET नेट, WET वेट, WELL वेल, BELL बेल, TELL टेल। ये हो गया साउंड ऑफ ई से बने वर्ड। अब चलिए साउंड ऑफ आई देखते हैं। ZIP जीप, जीप मीन्स चैन। BIN बिन, बिन मीन्स बिन, एक प्रकार का अनाज भी है। KID किड, किड मीन्स बच्चा। HILL हिल, हिल मीन्स पहाड़। NINE नाइन, नाइन मीन्स नाइन। इन पांचों वर्ड से हम फिर दो दो सेम लेटर सेम वर्ड यूज करते हैं, दोहराते हैं। चलिए ZIP जीप, DIP डीप, LIP लिप, BIN बिन, PIN पिन, WIN विन। KID किड, DID डिड, LID लीड। HILL हिल, BILL विल, MILL मिल। NINE नाइन, FINE फाइन, SHINE साइन। ये हो गया साउंड ऑफ आई से बने वर्ड। अब चलिए साउंड ऑफ ओ। POT पोट, पोट मीन्स घड़ा। DOG डॉग, डॉग मीन्स कुत्ता। MOP मोप। ROD रोड, रोड मीन्स छड़। COCK कॉक, कॉक मीन्स मुर्गा। तो चलिए इन पांचों वर्ड से हम सेम साउंड के वर्ड दोहराते हैं। POT पोट, DOT डॉट, HOT हॉट, DOG डॉग, FOG फॉग,
LOG log, MOP mop, HOP hop, TOP top, ROD road, ROD rod, COD cod, GOD गॉड। ये हो गया COC के कॉक, ROC के रॉक, DOC के CLOC के क्लॉक। ये हो गया आपका साउंड ऑफ O। देखिए साउंड ऑफ U। SUN सन, सन मीन्स सूरज, HU हट, हट मीन्स झोपड़ी, JUG जग, जग मीन्स जग, CUP कप, कप मीन्स प्याला, DUC के डक, डक मीन्स बतख। अब इसका दो हम सेम साउंड का वर्ड दोहराते हैं। FUN फन, GUN गन, CUT कट, HUT हट, BUG बग, HUG हग, PUP पप, CUP कप, SUP सप, DUC के डक, LUC के लक, SUC के शक। ये हो गया आपका पांचों वॉवेल से बने वर्ड। अब यहाँ आप लोग के लिए होमवर्क दिए हैं, चलिए रीड अलाउड एंड सर्कल द ऑड वर्ड। यहाँ आपको दे दिए हैं, कुछ वर्ड दे दिए हैं, इसमें से ऑड वर्ड को सर्कल करना है। जैसे कैट, हेन, बैट, हैट। इसमें हो गया आपका हेन अलग है तो इसको सर्कल कर देंगे। उसी तरह सारे को रीड कीजिए, पहले पढ़िए, उसके बाद इसको सर्कल करते रहिए। अब यहाँ देखिए, चूज ए वर्ड फ्रॉम द बॉक्स, देन राइट इट विथ द वर्ड हैविंग ए सिमिलर साउंड। यहाँ बॉक्स में जो भी वर्ड दिए गए हैं उसमें से चूज करके यहाँ जो वर्ड दिए गए हैं इसके सिमिलर साउंड को आप लिखिएगा। ये आज का वीडियो, कल नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। थैंक यू।